नमस्कार, स्वागत है आपका आरोग्य के एक और नए एपिसोड में, जहां आज हम बात करेंगे किडनी पेशेंट को होने वाले कुछ ब्रीदिंग इश्यूज़ के बारे में और उसमें किए जाने वाले कुछ लाभदायक प्राणायामों के बारे में। कई बार क्या होता है कि किडनी पेशेंट में नेफ्रॉन्स के प्रॉपर फंक्शन ना करने के कारण बॉडी में पानी स्टोर होने लगता है, जिससे लंग्स में पानी भरने के कारण ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स आने लगती है। उसी के लिए आज हम आपको बताएंगे कुछ लाभदायक प्राणायाम। चलिए शुरुआत करते हैं आज के पहले प्राणायाम से, जिसका नाम है भ्रस्त्रिका प्राणायाम। भ्रस्त्रिका प्राणायाम करने के लिए आप किसी भी सुखात्मक स्थिति में बैठ जाएंगे। कमर गर्दन को सीधा रखते हुए आपकी दोनों हथेलियाँ आपके शोल्डर के साइड में लेके जाएंगे। अंगूठे अंदर की ओर, उंगलियां आपके अंगूठे को पकड़ती हुई, श्वास भरते हुए दोनों हाथों को ऊपर लेके जाएंगे। श्वास छोड़ते हुए हाथ नीचे, श्वास भरते हुए हाथ ऊपर, श्वास छोड़ते हुए हाथों को वापस लेकर आएंगे। यही अभ्यास आप ब्रीदिंग के साथ कंटिन्यूअसली कर सकते हैं। धीरे से श्वास को छोड़ते हुए वापस अपनी सुखात्मक स्थिति में आ जाएंगे। भस्त्रिका प्राणायाम करने से आपके लंग्स की जो ब्रीदिंग होती है वो इंक्रीज़ होती है। जो आपके लंग्स ब्रोंकाइटिस होते हैं वो उनकी कैपेसिटी इंक्रीज़ होती है। आपका जो इम्यूनिटी सिस्टम होता है उसको भी भस्त्रिका प्राणायाम इंक्रीज़ करता है। बढ़ते हैं अपने अगले प्राणायाम की ओर, जिसका नाम है कपालभाति प्राणायाम। कपालभाति प्राणायाम करने के लिए भी आप किसी भी सुखात्मक स्थिति में बैठ सकते हैं। कमर गर्दन को सीधा रखते हुए लंबी गहरी श्वास भरेंगे अपने नाक से, और श्वास को नाक से ही एक फोर्स के साथ बाहर छोड़ेंगे और पेट को अंदर की ओर खींचना है। श्वास को भरेंगे, इस तरह आप कपालभाति प्राणायाम का अभ्यास कर सकते हैं। इसका अभ्यास आप 5 मिनट करके शुरुआत कर सकते हो। धीरे धीरे अपनी क्षमता के अनुसार इसकी क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। कपालभाति प्राणायाम करने से आपके जो इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं उनकी मसाज होती है। आपका जो इम्यूनिटी सिस्टम रहता है उसको इम्प्रूव करता है कपालभाति प्राणायाम। आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करता है। आपको अगर किसी को गैस्ट्रिक प्रॉब्लम या कॉन्स्टिपेशन का कोई इशू रहता है तो उसमें भी कपालभाति प्राणायाम लाभदायक है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्राणायाम की ओर, जिसका नाम है अनुलोम विलोम प्राणायाम। अनुलोम विलोम प्राणायाम करने के लिए आप कमर गर्दन को सीधा रखते हुए किसी भी सुखात्मक स्थिति में बैठ जाएंगे। अपने दाएं हाथ को उठाते हुए अपनी दाएं हाथ की फर्स्ट 2 फिंगर्स को बेंड करेंगे। लास्ट 2 फिंगर्स आपकी ओपन रहेगी। अपने अंगूठे से अपनी दाहिनी नासिका को बंद करेंगे और अपनी बाईं नासिका से श्वास भरेंगे। अपनी उंगली से अपनी बाईं नासिका को बंद करते हुए दाहिनी नासिका से अंगूठा हटाएंगे और श्वास को बाहर छोड़ेंगे। अभी अपनी दाहिनी नासिका से श्वास भरते हुए दाहिनी नासिका बंद करेंगे, बाईं नासिका खोलते हुए श्वास बाहर। यही अभ्यास आपको कंटिन्यू अपनी दोनों नोस्ट्रिल से करना है। अनुलोम विलोम प्राणायाम आपकी इम्यूनिटी सिस्टम को इम्प्रूव करने के साथ साथ आपके स्ट्रेस लेवल को भी इम्प्रूव करता है, आपकी एंजाइटी को इम्प्रूव करता है और आपके ब्लड सर्कुलेशन के लिए भी बहुत लाभदायक होता है। चलिए बढ़ते हैं अपने चौथे प्राणायाम की तरफ, जिसका नाम है भ्रामरी प्राणायाम। भ्रामरी प्राणायाम करने के लिए आप वैसे ही किसी भी सुखात्मक स्थिति में बैठ सकते हैं। अपने दोनों हाथों को आंखें बंद करते हुए जो आपकी लास्ट 3 फिंगर है उनसे आंखों को कप करेंगे। आपकी इंडेक्स फिंगर आपके माथे पर रहेगी। अंगूठे से अपने कानों को बंद करते हुए एक लंबी गहरी श्वास भरनी है अपने नोस्ट्रिल के थ्रू, नाक के द्वारा, और श्वास को छोड़ते हुए अपनी ब्रीदिंग को आउट करते हुए आपको अपने गले से घूर्णन की आवाज़ करनी है। जैसे एक मधुमक्खी घूर्णन करती है वैसे ही आपको मधुमक्खी के जैसे ब्रीदिंग करनी है। श्वास भरेंगे,
धीरे से अपने हाथों को नीचे लेकर आएंगे और धीरे से अपनी आंखें खोलेंगे। इसका अभ्यास भी आप सुबह शाम दोनों टाइम कर सकते हैं। 3-3 राउंड से स्टार्ट करके आप इसके रिपीटेशन को बढ़ा सकते हैं। 5 से 6 राउंड भी आप इसके कर सकते हैं। भ्रामरी प्राणायाम आपके माइंड कैपेसिटी को इंक्रीज़ करता है, आपकी लंग्स कैपेसिटी को इंक्रीज़ करता है और आपका जो थ्रोट चक्र होता है, आपका जो थायराइड ग्लैंड होता है, उसकी स्टिमुलेट करता है। चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे आखिरी प्राणायाम की ओर, जिसका नाम है उद्गीत प्राणायाम। उद्गीत प्राणायाम यानी कि ओम का उच्चारण। इसको करने के लिए भी आप अपनी कमर गर्दन को सीधा रखते हुए बैठ जाएंगे। आपकी बॉडी में किसी भी प्रकार का तनाव ना रहे। आपकी दोनों हथेलियाँ आप अपने घुटनों पर रख सकते हैं। उंगलियों को किसी भी ध्यानात्मक मुद्रा जैसे कि ज्ञान मुद्रा में भी रख सकते हो, या अपनी हथेलियों को खोलकर भी आप अपनी घुटनों पर या थाई पर रख सकते हैं। इसे करने के लिए आपको लंबी गहरी श्वास भरनी है और श्वास को छोड़ते हुए श्वास की गति के अनुसार आपको ओम का उच्चारण करना है। श्वास को भरेंगे, इसका अभ्यास भी आप सुबह और शाम दोनों टाइम कर सकते हैं।